शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है और नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बेहद अस्सलाम तो वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल की जाना मैं कौन नाजरीन कराम आज की इस वीडियो में हम आपको जिस बुज़ुर्ग हस्ती के मज़ार अकदस की जीतारत करवा रहे हैं उनका नाम है हज़रत सैयद दाता अली रहमतुल्लाह अलैह नाजरीन कराम आपको बताते चलें कि करामत का लफ्ज़ करम से है अल्लाह ताला के करम से ऐसा फ़ेल जो उसके वली से सरजद हो जिससे इंसानी अकल और कुत आजिज़ हो जाए करामत कहलाता है अल्लाह ताला के वलियों के सामने जब बातिल आकर टक्कर लेती है तो अल्लाह अपने वलियों को सच्चा करने के लिए उनसे ऐसी ताकत का इज़हार करवाता है जिससे बातिल आजिज़ हो जाता है तो ये करामत बन जाती है सूफिया के नज़दीक ऐसी ही करामत भी मौजज़ा के ताबे है नाज्रन कर मौजा का ज़हूर पैगम्बर से और करामत का ज़हूर अल्लाह के वली से होता है साहिब मौजा शुरू में तसरफ़ पैदा कर सकता है क्योंकि वो खुदा का नबी होता है और साहिब करामत के लिए इतवा शरीत ज़रूरी है क्योंकि वली की करामत शरा के बरक्स नहीं होती है बल्कि आयन शरा को हक़ साबित करने के लिए होती है नाजरेन कराम करामत अल्लाह ताला की अनायतों में से है और नाजरेन कराम आपको बताते चलें कि हज़रत सैद दाता अली हजवे रहा कामिल में से हैं इसलिए आप से करामत का इजहार हुआ अल्लाह ताला ने तहमत को करामत के जहूर से मुकरम किया बेशुमार करामत आप से सरजद हुई मगर वो सफ़ाई करताज़ पर नहीं आ सकी। नाजरिन कराम लाहौर में एक सौदागर था जिसका नाम करीमुल्ला था नाजरेन कराम माल और दौलत उसके पास बात था बहुत ज़्यादा माल व दौलत थी उसके घर बेटा पैदा हुआ नाजरेन कराम उस सौदागर ने अपने बेटे का नाम इमाम बख्श रखा बड़े जशन किए बड़ी ख़ुशी मनाई उसी दिन ख़बर आई कि जिस कारवां में उसका माल था उस पर डाका पड़ा है थोड़े अरसे के बाद एक और कारवां के लुटने की ख़बर आई लड़का भी नाज और नेमत से प्रवेश पा रहा था गर्ज़ बेचारा तंग होकर ख़ुद बाहर निकला मगर नाकाम वापस आया लड़के को मकतब पर बिठाया जब साहिबजादे ने उस्ताद की दाढ़ी खींचना चाही, तो उसने भी जवाब दे दिया यहाँ तक कि वो लड़का आवारा हो गया घर की चीज़ें बिकने लगी घर की चक्की सौदागर की बीवी ने चार धीरम में बेची और आखिर खावन से बेवफा हो गई और यक बाद दिगरे तीनों दर्दनाक मौत से मर गए आखिर में फरमाते हैं कि तकदीर इलाही ऐसी ही थी किसी को दम मारने की ताकत नहीं कि वो मालिक है और हम उसके बंदे हैं नाजरन कराम हज़रत ने कशफुल असरार में एक जगह दुनिया को सरासर दर्दअलम की जगह करार दिया है औरत को बेवफा बताया है लाडली औलाद के नुकसान बताए हैं और सब्र करने और किस्मत से ज़्यादा हासिल करने के लिए दौड़ धूप करने पर अफसोस जाहिर किया है और उसकी मिसाल में लाहौर का ये चश्मदीदा वाक़ लिखा है नाजरीन कराम वीडियो पसंद आने की सूरत में हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी आइंदा आने वाली मजीद मालूमती वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँचती रहे इन शाजरे क़राम जल्द एक नई वीडियो के साथ हाजिर होंगे नाजरे क़राम हमारी गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को अपने दोस्तों अजीज़ों के साथ शेयर करें ताकि उन तक भी ये रूहानी मालूमात और रूहानी किस्से पहुँचते रहें